भाई कीबोर्ड थोड़े हार्ड हैं और अपना टाइपिंग पे भाई ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान दीजिए। सेकंड पेपर और एरर का ध्यान दीजिए अपना ना, टाइम पूरा होने के बाद जैसे आपके पास 2-3 मिनट बचती है तो अपना एरर को देखिए भाई। और 2000 वर्ड के बाद जब टाइम बचता है ना, आप उसको और ज़्यादा मत लिखिए भाई, 2100 लग दिया 2200 लग दिया, वो एरर में करने जाएंगे। ऐसा सिखाने का रूल है, नहीं पता हो किसी को। मैटर ओशियंस के बारे में, वेल वगैरह मछली वगैरह पे था, उसके प्रजाति पे था। जो सोनार होता है ना, सोनार के बारे में बताया गया। जो सिग्नल सोनार से भेजे जाते हैं उसके बारे में। अच्छा, ये कितना स्टॉक लिखा गया था इसमें? 2000 स्टॉक की था। नहीं, की स्टॉक टोटल 2000 था, 400 वर्ड शायद। ठीक है, उससे पहले आपको 10 मिनट का टाइम मिलेगा जिसमें आप प्रैक्टिस कर सकते हैं और अपने आप को कंफर्टेबल बना सकते हैं कि नमस्कार दोस्तों, इस समय हम पहुंचे हैं एसएससी सीजीएल टायर 2 एग्जाम सेंटर पर। यहाँ पर अभी छात्र जो है टाइप का एग्जाम देकर निकलने वाले हैं, तो उनसे बात करेंगे और टाइपिंग के बारे में जानेंगे। टाइपिंग में किस तरीके का जो है समय दिया गया, कैसे मैटर पूछे गए थे, ये सब कुछ आपको उन्हीं छात्रों से जानकारी दिलाएंगे जो अभी एग्जाम देकर निकलने वाले हैं। तो चलिए ये बात करते हैं। पेपर तो सर अच्छा गया। मतलब हाँ, थोड़ा टफ था पर हाँ अच्छा गया। हाँ जी। अच्छा, ये टाइपिंग वाला कैसा रहा? हाँ जी, टाइपिंग वाला थोड़ी सर इसमें थोड़े कह सकते हैं, थोड़ा शब्द ना थोड़े मतलब डिफिकल्ट लेवल के थे। हाँ, पर पूरे डिफिकल्ट नहीं थे, पर हाँ लेवल अच्छा था। मतलब कह नहीं सकते कि एकदम हार्ड था, कह नहीं सकते एकदम इजी था, मीडियम लेवल था, अच्छा लेवल था। पेपर जो फर्स्ट था, फर्स्ट में कोई प्रॉब्लम है या जो है कोई कठिनाई? नहीं सर, बड़ा कोऑपरेटिव स्टाफ था। नहीं, पैटर्न बदलाव की वजह से? हाँ सर, वो थोड़ा पैटर्न बदलाव से तो होता है सर। जीएस जो थी मेरे हिसाब से थोड़े बहुत अच्छे लेवल की थी, रीजनिंग भी अच्छे लेवल की थी, मैथ्स तो होती अच्छी लेवल की होती है। बाकी कंप्यूटर भी थी सब। मेरे हिसाब से पेपर का पैटर्न था 70% हार्ड था। अच्छा, हाँ जी। अच्छा, ये जो टाइपिंग लिखने में कोई? नहीं सर, यहाँ के सर जैसे मैंने कहा कि यहाँ के बहुत अच्छी है। उन्होंने कीबोर्ड पहले चेक कराया, बच्चों के कीबोर्ड सही चल रहे हैं, चेक करवाया। फिर उन्होंने जब बच्चे कन्वीनियंट हो गए तो उसके बाद उन्होंने टाइपिंग स्टार्ट की। शुरुआत में जब निकल गया तो लोग कह रहे थे वो है, हमने कहा वहाँ पे कंप्लेंट की सर? वो नहीं सर, ऐसा नहीं है सर। सारे जो भी कंप्लेंट करी इन्होंने, सारी कंप्लेंट की सुनवाई करी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं थी। और थैंक यू सर। पेपर कैसा रहा? भाई कीबोर्ड थोड़े हार्ड हैं और अपना टाइपिंग पे भाई ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान दीजिए। सेकंड पेपर और एरर का ध्यान दीजिए अपना ना, टाइम पूरा होने के बाद जैसे आपके पास 2-3 मिनट बचती है तो अपना एरर को देखिए भाई। हाँ। और 2000 वर्ड के बाद जब टाइम बचता है ना, आप उसको और ज़्यादा मत लिखिए भाई, 2100 लग दिया 2200 लग दिया, वो एरर में करने जाएंगे। ऐसा सिखाने का रूल है, नहीं पता हो तो किसी को। 2000 स्ट्रोक हैं 15 मिनट में। 15 मिनट। जिस भी लड़के का कैंडिडेट का पहले जाता है ना, तो वो अपना भाई आगे टाइप ना करे। इस भाई का ले लो। मस्त मजा आया। की प्रेसिंग आई थी पूरी। तेरे भाई ने देखी 9-10 मिनट में पूरी 5 मिनट बैठ के पूरा पैराग्राफ पढ़ा कि कैसा आ रहा था। कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस थोड़े कीबोर्ड टाइट है यहाँ पर। कीबोर्ड चेंज किए जाए, कीबोर्ड खराब है, क्वालिटी खराब है यहाँ पे। कीबोर्ड चेंज किए जाए, सिस्टम पढ़ दें जब सिस्टम चेंज करवाया जाए। हाँ जी, बस यही है। कीबोर्ड टाइट कीबोर्ड है। बढ़िया पेपर हुआ जी। अच्छा, टाइपिंग क्या था? टाइपिंग इजी थी। टाइपिंग था, कोई प्रॉब्लम नहीं आया था, सारे सॉल्व कर दी प्रॉब्लम उन्होंने। कितना स्ट्रोक लिखा गया? 1999। अच्छा, सिर्फ इसमें टाइपिंग ही था सेकंड पेपर में? क्या सेकंड पेपर में टाइपिंग ही था? टाइपिंग था बस। टाइपिंग का पूरा सपोर्ट किया उन्होंने। टाइपिंग अच्छी हो रही है, टाइपिंग कोई दिक्कत नहीं है। अच्छी हो रही है? हाँ, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, कुछ लोग कह रहे थे कि बोर्ड में कुछ प्रॉब्लम थी, वो उन्होंने सॉल्व कर दी वहीं पर। आपकी प्रॉब्लम नहीं थी? नहीं, वो सॉल्व कर रहे थे सब कुछ। मतलब अच्छा है, कहते पूरा कोऑपरेट कर रहे थे। अच्छा कर रहे थे, पूरा कोऑपरेट कर रहे थे। कोऑपरेट अच्छा था। चलिए ठीक है, थैंक यू सर। पेपर कैसा था? पेपर बहुत अच्छा था। अच्छा, इसी टाइपिंग था ना? हाँ, टाइपिंग। अच्छा, इसके पहले वाले में जो है फर्स्ट पेपर में जो है 150 क्वेश्चन था। हाँ। तो टाइपिंग कैसा रहा इस वाले? टाइपिंग वाला पोर्शन है ना, और इस बार इजी था। अच्छा, इस बार टाइमली हो गया था सब बच्चों का। मैटर बहुत अच्छा रहा। अच्छा, किस पे? इक्विवेलेंट टू सेम है ना, जो विनोद टाइपिंग है ना, सेम वही पैराग्राफ। मैटर किसके बारे में था? मैटर ओशियंस के बारे में। मतलब समझते रहे क्वेश्चन। वेल वगैरह मछली वगैरह पे था, उसके प्रजाति पे था। जो सोनार होता है ना, सोनार के बारे में बताया गया। जो सिग्नल सोनार से भेजे जाते हैं उसके बारे में। अच्छा, ये कितना स्ट्रोक लिखा गया था इसमें? 2000 स्ट्रोक की था। नहीं, की स्टॉक टोटल 2000 था, 400 वर्ड शायद। ठीक है, उससे पहले आपको 10 मिनट का टाइम मिलेगा जिसमें आप प्रैक्टिस कर सकते हैं और अपने आप को कंफर्टेबल बना सकते हैं कीबोर्ड पे। पिछले बार की तुलना में कुछ बदलाव था कि बस टाइपिंग वही सेम है? टाइपिंग सेम ही है। अच्छा, मतलब ठीक है। वो तीसरा चौथा जो एग्जाम था उसको काटा गया बस ना? नहीं, वो तो तीसरा वाला तो वो डिस्क्रिप्टिव तो हट ही गया है, बस टाइपिंग एक साथ में ही मेंस के है। वही है। तो पेपर
कुछ कायदे का लगा है आपकी बार? ठीक है, इजी था, इजी टू मॉडरेट था। जो फर्स्ट पेपर दिए, फर्स्ट पेपर में तो आप नहीं। फर्स्ट पेपर सही था, सही था। मैथ इजी था, रीजनिंग इजी था, इंग्लिश इजी था, जीके बस थोड़ा मतलब करंट अफेयर जो है 2021 से पूछा जा रहा है। करंट अफेयर 2021 में। हाँ, जैसे द्रोणाचार्य अवार्ड, जो कंप्यूटर 20 क्वेश्चन जोड़ा गया था और जीएस 25 क्वेश्चन जोड़ा गया था। कंप्यूटर जो है ना उसमें आपका 120 क्वेश्चन जो है वो क्वालिफाइंग के लिए दिया हुआ क्वालिफाइंग के है, लिए। वो मार्क्स नहीं जुड़ेगा, मार्क्स नहीं जुड़ेगा उसमें। मात्र मार्क्स जुड़ेगा मैथ, रीजनिंग, जीएस, इंग्लिश, बस ये 4 सेक्शन का। चलिए ठीक है, थैंक यू सर। दोस्तों वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जो स्टूडेंट शिफ्ट का एग्जाम देकर आ रहे हैं, अगर उनको कोई भी समस्या रही हो, कुछ भी लगा हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। जय हिंद।